हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं आपके लिए फिर एक न्यू वीडियो लेकर आया हूँ। ये यामा कंपनी की बाइक है R15। ये R15 है M। इसका पिछला पहिया, इसका पिछला टायर बिल्कुल खराब हो गया। चलिए इसमें कैसे न्यू टायर फिट होता है ये चीज, इसके बारे में जानकारी बताते हैं। ये ये 19 नंबर का रिंच है और ये 19 नंबर का नट है। इसको चलिए खोलेंगे। पहले नट नट खुल गया है। अब इसमें डबल स्टैंड नहीं देता है कंपनी, तो हम लोग जग लगा के खोलते हैं। बस इसी जगह जग लगेगा बिल्कुल आसानी से। देखिए उठ गया है। अब एक्सल को हम निकालेंगे। एक्सल को बिल्कुल आसानी से निकाल लेंगे। चैन को पहले उतार लेंगे और डिस्क को आसानी से निकालेंगे। ये दोनों तरफ का टायर को आसानी से निकाल। टायर मशीन, चेंजर मशीन से पहले बीट तोड़ेंगे टायर का। एक तरफ का टूट गया है, अब दूसरा तरफ का बीट को तोड़ेंगे। ये दूसरा तरफ का बीट टूट चुका है आसानी से। अब चलिए चेंजर मशीन में तीसरा पैडल से बैठाएंगे, जाम करेंगे और कुछ नहीं। लीवर से बिल्कुल आसानी से लगाएंगे। एक तरफ निकाल लेंगे और धीरे धीरे करके पैडल को, तीसरा नंबर पैडल को दाबेंगे, बिल्कुल आसानी से खुल जाएगा। टायर खुल गया है। अब नीचे वाला भी टायर, पूरा टायर को बाहर निकालेंगे। बस वही पैडल को दाबेंगे, बिल्कुल आसानी से निकल जाएगा। टायर निकल गया है। ये अपोलो कंपनी का न्यू टायर है, ट्यूबलेस टायर है। ये टायर का साइज देखिए, 150/60 ZR17 टायर का साइज है। बिल्कुल न्यू टायर है, ट्यूबलेस टायर है। चलिए इसको फिट करते हैं। बिल्कुल आसानी से फिट करेंगे। जो तीसरा पैडल है उसी को दाबेंगे बिल्कुल आसानी से। नीचे वाला टायर बैठ गया है। जब भी फिट करेंगे तो एरो को देख के सीधा उल्टा, दिखाई भी एरो, या देखिए एरो है, ये एरो को देख के फिट किया जाता है, सीधा उल्टा। बस इसको आसानी से फंसा लेंगे। फिर आस्ते से दाबेंगे धीरे धीरे करके, बिल्कुल बिल्कुल आसानी से फिट हो जाएगा। न्यू टायर अच्छे से फिट हो गया है। टायर को निकालेंगे। अब चलिए टायर में हम हवा डालते हैं। इसमें 35 पॉइंट प्रेशर डालेंगे। इसका कपलिंग रबर टूटा हुआ, फिर भी इसको बढ़िया से बैठा देंगे, दिक्कत नहीं होगा। बस इसको कपलिंग रबर को बहुत आसानी है बैठाना। ज्यादा बढ़िया रहेगा। नहीं जाके तो काम किया हुआ भाई वही ना लेगा। टूटा हुआ था पूरा कपलिंग रबर, बिल्कुल आसानी से बैठ गया है। बिल्कुल आसानी से बैठाएंगे चैन वाला को। बैठ गया है। ये टायर को, ये टायर को फिट करते हैं गाड़ी में बिल्कुल आसानी से। चैन को पहले चढ़ाएंगे।
ठोकेंगे। धीरे धीरे करके ठोकेंगे। अब ये डिश पैड है, डिश है, बिल्कुल आसानी से डिश को बैठाएंगे। ये बूस है इधर वाला, बूस को लगाएंगे। लग गया है बूस। ये बढ़िया भैया, ऐसे धीरे धीरे करके ठोकेंगे। ये आसानी से बैठ जाए। चैन एडजस्टिंग है, इसको बैठाएंगे पहले। ये वाशर को फंसाएंगे। ये 19 नंबर नट है, नट को फंसाएंगे, धीरे धीरे करके कसेंगे। ये चारमुखी रिंच से 19 नंबर रिंच से कस देंगे। पूरा टाइट करेंगे बढ़िया से। टाइट हो गया है, न्यू टायर अच्छे से फिट हो गया है। अब आप बताइए मैं वीडियो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में बताएं।